नमस्ते दोस्तों, आज मैं कोरेक्ट एक साइरप लेके आया हूँ जो कि 100 ml का पैक है। जिसको फाइज़र कंपनी की तरफ से प्रमोट किया जाता है। इसकी एमआरपी की बात की जाए तो ये 155 रुपये की एमआरपी है इसकी। इसको आप इसको ड्राई कफ, कोल्ड सॉर थ्रोट के लिए भी दे सकते हैं। सूखी खांसी, कोल्ड की समस्या हो उसमें भी दिया जा सकता है। थ्रोट में इन्फेक्शन हो तो भी उसमें भी दिया जा सकता है। और इसको 2 साल से ऊपर वाले बच्चों को दिया जा सकता है। ज़्यादा जानकारी के लिए अपने डॉक्टर से संपर्क करें। धन्यवाद।